हाँ जी मेरे प्यारे भाइयों, कैसे हो आप लोग। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग ठीक ठाक होंगे। दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में साउंड प्रॉब्लम है तो आज की इस वीडियो को आप बहुत ध्यान से देखना, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि किस तरह से हम साउंड प्रॉब्लम को ईजिली सॉल्व कर सकते हैं। गाइस, कभी कभी क्या होता है कि आपके मोबाइल में से आवाज़ आना बंद हो जाती है, ऑटोमेटिकली आपके मोबाइल से ऑल साउंड डिलीट हो जाता है। मतलब कि जब आप किसी वीडियो को देखते हो तो वीडियो में भी आवाज़ नहीं आता है, और किसी सॉन्ग को सुनते हो तो उसमें भी आवाज़ नहीं आता है। और गाइस, कभी कभी तो ऐसी प्रॉब्लम आपके मोबाइल में हो जाती है, जब आप किसी को कॉल करते हो तो कॉल करने पर या तो फिर आपके पास आवाज़ आती नहीं है, या फिर सामने वाले के पास आपकी आवाज़ नहीं जाती है। अगर इस तरह की प्रॉब्लम आपके मोबाइल में हो रही है तो यार इस वीडियो को ध्यान से देखना। अगर आप इस वीडियो को लाइक करोगे और चैनल को सब्सक्राइब करोगे तो ये प्रॉब्लम आपकी ज़रूर सॉल्व हो जाएगी। तो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं कि हमें साउंड प्रॉब्लम किस तरह से सॉल्व करना है। बहुत ही इजी सेटिंग में आपको बताने वाला हूँ, तो यार वीडियो को ध्यान से देखना। जल्दी से वीडियो को लाइक कर दो, आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने में अच्छा लगता है। और गाइस, अगर आप चाहो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, क्योंकि ये एक ऐसा चैनल है जिसमें आपकी सभी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन मिलता है। तो गाइस, चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, साउंड प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए मैं आपको दो सेटिंग बताने वाला हूँ जो काफ़ी ज़्यादा इजी और हेल्पफुल होने वाली है। गाइस, अगर आपके मोबाइल की सेटिंग में कुछ खराबी आ गई है जिसके वजह से आपके मोबाइल में साउंड आना बंद हो गया है, तो मैं आपको जो सेटिंग बताऊंगा उसकी मदद से आपके मोबाइल की पूरी सेटिंग रीसेट हो जाएगी और आपका साउंड पहले की तरह हो जाएगा। लेकिन गाइस, आपको याद रहे मैं जिस ऑप्शन पे क्लिक करने के लिए बोलूँ, आपको सिर्फ उसी ऑप्शन में क्लिक करना है, वरना आपके मोबाइल का जो डाटा है वो डिलीट हो सकता है। तो ध्यान से वीडियो को देखना, जल्दबाजी बिल्कुल मत करना, क्योंकि छोटी सी ये वीडियो है, ये छोटी सी वीडियो आपकी प्रॉब्लम सॉल्व कर सकती है। तो आप ध्यान से देखना। तो गाइस, सिंपली हमें चले जाना है सबसे नीचे और यहाँ पर आपको सर्च करना है बैकअप एंड रीसेट। गाइस, बैकअप एंड रीसेट सभी स्मार्टफोन में होता है। अगर आप एक टच फ़ोन को यूज़ करते हो तो आपके फ़ोन में ये ऑप्शन ज़रूर होगा। तो सिंपली आपको यहाँ पर सर्च कर देना है बैकअप एंड रीसेट। तो गाइस, जैसे ही आप यहाँ पे सर्च करोगे बैकअप एंड रीसेट तो आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन आ जाएंगे। तो आपको सिंपली बैकअप एंड रीसेट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप बैकअप एंड रीसेट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर काफ़ी सारे ऑप्शन आपके सामने आ जाएंगे। सबसे नीचे आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा हुआ है रीसेट टू फैक्ट्री सेटिंग। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप रीसेट टू फैक्ट्री सेटिंग पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आपके सामने 5 ऑप्शन आ चुके हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा डेंजरस है। अगर धोखे से आप यहाँ वहाँ ऑप्शन पे क्लिक कर दोगे तो आपके मोबाइल का सभी डाटा, मोबाइल नंबर डिलीट हो सकते हैं। तो जो सेटिंग मैं आपको बताऊँ आपको वही करना है। आपको सबसे ऊपर दिख रहा होगा रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली, आपको इस पर क्लिक करना है। अगर आपके मोबाइल में ये ऑप्शन आपको नहीं मिल रहा है तो यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर दिख रहा होगा, आप सिंपली मुझे कॉल करके या फिर मुझे व्हाट्सअप में SMS करके बता सकते हो कि भाई मेरे मोबाइल में ये ऑप्शन नहीं है, तो मैं आपको दूसरी सेटिंग बताऊँगा। तो सिंपली आपको रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली पर क्लिक करना है। जैसे ही आप क्लिक करोगे यहाँ पर आपके सामने एक पासवर्ड मांगेगा। गाइस, अगर आपने अपने मोबाइल में कोई पासवर्ड डाला है, लॉक स्क्रीन डाली है, तो सिंपली आपको यहाँ पर वो पासवर्ड टाइप कर देना है। तो यहाँ से मैं अपना पासवर्ड टाइप कर देता हूँ। जैसे ही आप यहाँ पर अपना पासवर्ड टाइप करोगे आपके सामने इस प्रकार के 2 ऑप्शन आ जाएंगे। यहाँ पर लिखा हुआ है रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली और कैंसिल का। तो सिंपली हमें करना है रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली। जैसे ही आप ये करोगे दोबारा से आपके सामने वही ऑप्शन आएगा, आपको सिंपली करना है रीसेट सिस्टम सेटिंग ओनली। इतना करने के बाद आपके मोबाइल की पूरी सेटिंग रीसेट हो चुकी है। कंपनी जिस तरह का सेटिंग आपको मोबाइल में करके देती है उसी तरह की सेटिंग हो जाएगी और बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं होगी। आपकी जितने भी मोबाइल में वायरस हैं सभी डिलीट हो जाएंगे और आपका मोबाइल बिल्कुल फर्स्ट क्लास न्यू फ़ोन की तरह चलने लगेगा। तो गाइस, ये हमारा थोड़ा सा रिस्टोर हो रहा है क्योंकि मेरे मोबाइल में काफ़ी ज़्यादा वायरस आ गए हैं। तो ये सेटिंग मैं कर लेता हूँ ताकि मेरे मोबाइल के सभी वायरस डिलीट हो जाएँ और साउंड भी अच्छे से आने लगे। तो गाइस, यहाँ पर मेरा हो चुका है सेटिंग रीसेट। सिंपली मैं यहाँ से थोड़ा ब्राइटनेस बढ़ा लेता हूँ ताकि आपको वीडियो देखने में कोई प्रॉब्लम ना हो। दोस्तों, सेटिंग को रीसेट करने के बाद भी अगर आपके मोबाइल की साउंड प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है तो सिंपली आपको एक छोटी सी सेटिंग और कर लेना है। आपको मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर जाकर एक एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है जिसका नाम है हेडफोन मोड ऑफ। आप चाहो तो प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हो, लेकिन प्ले स्टोर से डाउनलोड करने में आपको बहुत सारी प्रॉब्लम होगी क्योंकि इसी नाम के काफ़ी सारे फेक एप्लीकेशन भी है जो कि आपके लिए हेल्पफुल नहीं होगी।
तो आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना है डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे जाके। तो सिंपली यहाँ से मैंने उस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लिया है। जैसे ही आप इस एप्लीकेशन को ओपन करते हो तो आपके सामने इस प्रकार का सिंपल सा एक इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो गाइस आप देख सकते हो यहाँ पर हमारे सामने ये एप्लीकेशन ओपन हो चुका है। यहाँ पर आपके सामने काफ़ी सारे ऑप्शन दिख रहे हैं, लेकिन किसी भी ऑप्शन के साथ आपको छेड़छाड़ नहीं करना है। सिंपली आपको यहाँ पर दिख रहा होगा रीसेट, आपको करना है रीसेट पर क्लिक। यहाँ पर आपके सामने एक वार्निंग आता है जिसमें लिखा हुआ होता है ओके, तो आपको करना है ओके। इससे आपके मोबाइल का साउंड रीसेट हो जाएगा और ऑटोमेटिकली ये एप्लीकेशन बंद हो जाएगा। इतना करने के बाद गाइस मैं आपको गारंटी देता हूँ आपके मोबाइल की साउंड प्रॉब्लम जरूर सॉल्व हो जाएगी। दोस्तों अगर साउंड प्रॉब्लम आपकी सॉल्व हो गई है तो प्लीज़ अपने छोटे भाई की वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है, आपका बहुत ही बड़ा सपोर्ट मुझे मिलता है। प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना, क्योंकि आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलेगा, आपके लाइक से मुझे काफ़ी बड़ा सपोर्ट मिलता है। गाइस चैनल को आप सिंपली सब्सक्राइब कर सकते हो, नीचे आपको रेड कलर का सब्सक्राइब बटन दिख रहा होगा। सिंपली आप जैसे ही सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करोगे बाजू में एक नोटिफिकेशन बेल आ जाएगी, आप उस बेल को भी ऑल कर लेना। इससे क्या होगा, जब भी मैं कोई नई वीडियो यूट्यूब पे डालूंगा तो उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी और आप अपने छोटे भाई की वीडियो को देख पाओगे और अपनी प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाओगे। तो चलिए गाइस वीडियो को खत्म करते हैं। शुभ रात्रि, जय हिंद, वंदे मातरम।